मेरा नाम मोहम्मद वसीम है। मेरे साथ जो है सर्वाइकल और बैक प्रॉब्लम थी, उसमें मेरे को बहुत ज़्यादा रिलीफ हुआ। अब बहुत ज़्यादा बेस्ट है। क्या दर्द था या चक्कर आते थे, क्या होता था? चक्कर आते थे। चक्कर आते थे। हाँ, और चक्कर मतलब 24 घंटे आते थे या लेटने बैठने में कैसा था? लेटने बैठने में आते थे और कभी कभी ऐसा था कि कंटिन्यू चल रहे थे। तो अभी आपका जो कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट हुआ है, इससे आपको रिलीफ मिला है? रिलीफ, काफ़ी रिलीफ? बहुत रिलीफ। ठीक है, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।